जो काढ़ा बन रहा है ना, इसमें जो वो पत्ती दिखेगी, ये कितनी छोटी सी है। ये भी दिखाते कितनी बड़ी हो जाएगी इस काढ़े में, बहुत छोटी सी दिखेगी ना, कितनी बड़ी हो जाएगी। और ये है हमारा पीजी, पीजी से दिखता है बतरा, ये रहा बतरा। देखो वो सामने है बतरा सिनेमा। ओके गाइस, ये है बतरा सिनेमा, बतरा सिनेमा। और मेरे सामने एक पेड़ है जो कि जामुन का है, बताया गया था जामुन का, पर इस पर आती है कड़वी जामुन। और मैंने लाई हुई तुलसी। अभी तो इतनी बड़ी हुई है ये पत्ती, ये काढ़ा है खांसी का। अभी देखना कितनी बड़ी हो जाएगी ये पत्ती। अभी तो बस इतनी बड़ी हुई क्योंकि दिखा नहीं पाए थे ना, वैसे कैमरे से हो नहीं पाया था। आप तो दिख नहीं रहे हैं ना नीचे, आई हूँ देखने काढ़ा कहाँ तक पहुँचा। पत्तियाँ बड़ी हुई, देखो हो गई ना बड़ी पत्ती। काढ़ा रेडी है, पर काढ़े का पानी सूख गया। 3 जनों को चाहिए अगर आप पीजिए, मैंने सबको पूछ दिया काढ़ा पियो काढ़ा पियो। 3 जनों के लायक हो जाएगा। थोड़ा सा गर्म करूँगी फिर सबको दे दूँगी। करूँगी अम्मा। ये है 3 गिलास। यो उसका बेड है, यो मेरा बेड है। ये किसका बेड है? यो हमने चद्दर बिछा रखी अपने बेड पे, मैं गंदा लगा अपना रूम। अरे तो दे दे वापस। हाँ भाई मैंने ले लिया अपना गद्दा, थोड़ा ना छोड़ूंगा मैं किसी को। उससे नहीं लिया, हमने लिया है। हाँ तुम्हें कैसे पता? क्या करती मैं उस ब्लास्ट को देख कर जाके? क्यों क्या मिलता ब्लास्ट देख के? यूँ बता तू। ये बन गया काढ़ा। बाय बाय, अगले ब्लॉग में मिलते हैं।